तो चलिए शुरू करते हैं। अरे भैया तू तो देख लियो। रुक जा के नागमणि लेके जाएगा पूरी। अरे बाबा अबे तू है कौन तू? ये क्या चीज हो? अबे तू थोड़ा सा बहन का लोड़ा क्या? अरे गॉड 19-20 का ही तो फर्क है बस। यहाँ कोई है तो 19-20 का फर्क है। 19-20 का फर्क है। 19-20 का फर्क है। 19-20 का फर्क है। इसमें उसमें 19 लाख का फर्क है। मैं बाबा टिल्लू नाम मेरा बाबा टिल्लू बीटेक फ्रॉम कानपुर। चोर है बहन का लोड़ा है। भाई ये सब अब भी चल रहा है क्या? अबे मुझे क्या पता, मुझसे पूछे जा रही है बार बार।